ये है चालू करूँ। हाँ खेल। ये है सुल्तान। ये दर्पण गोट फार्म का सबसे बड़ा बकरा है। इसका वेट है 103 केजी और ये इस ईद में जाने वाला बकरा है। अगर आपको पसंद है तो आप तुरंत कांटेक्ट करें, नीचे दिए हुए नंबर पे। सबसे बड़ा बकरा है, सोजात जात में है। ये बकरा पूरा दिखाओ, पूरा ऐसा करो देखो, जरा। साइज देखो, ये देखो, उसका दांत दिखाओ, दांत। इसका दांत है एक मिनट। 4 दांत है। हाँ 4 दांत है। हाँ 4 दांत में अवेलेबल है। जरा अगर पूरा आपको दिखाओ। चाहिए हाँ हाँ हाँ, एक नंबर बकरा है माशाल्लाह।